ओ भिखारी देश वालों, हमारा प्लेन देख रहे हो? तुम तो ऐसे सपने देखते हो, हमारे पास तो ऐसे रेस्टोरेंट होते हैं। हमारे जम्मू कश्मीर का रेस्टोरेंट है ये। भाई खिला देना भाई इसमें मुझे रॉयल मुंह और मसूर की दाल। शक्ल देखिए अपनी, तेरे को वहीं से निकाल के भगा देंगे। तो तूने मेरा खाना उन बंदरों को क्यों दे दिया? हाँ, मुझे बड़ी भूख लगी है, जल्दी मुझे खाना चाहिए। अपना खुद का स्टाइल दिखाने के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए काफी अमीर है तू। तूने उन सबको भोजन दे डाला मेरा। मुझे अभी चाहिए मेरे बिस्किट, वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। बंटी आ गया।